कट कर दो ना सीधा ऊपर से। कर दिया अच्छा इधर से। अच्छा वारंटी कार्ड्स, चार्जिंग केबल, अच्छा डाटा केबल है। ओके ये एक बैटरी है। ये बैटरी स्पेयर बैटरी नहीं, एक अडॉप्टर। ओके। एक बैटरी। हेलो ये बोलना ये बॉडी बैटरी डिस्चार्ज हो गई। हाँ नहीं ये भी चार्ज भैया। हाँ वही मुझे भी फील हो रहा है। तो अगर थोड़ी बहुत ही चार्ज थोड़ी नहीं बैटरी ख़त्म होती है, मेनली ख़राब हो जाती है ना वो, उससे बैटरी ले आओ दूसरी। हाँ करा दीजिए। करवा दो आप, बैटरी का भी चेक कर लेना। अब ये खोलिए आपने लेंस गिफ्ट का वो है एक ओके रजिस्टर्ड कर दीजिए। ठीक ओके डन। बिल्कुल अच्छा ये ऐड ऑन है ना उसमें। प्रॉपरली आया है सही से। लेंस हाँ इसके अंदर भी कुछ होगा। लेंस के साथ इसका हुड लेंस का ही वजन होता है, लेंस का इफेक्ट है ना ज़्यादा। कांच वो होता है, ग्लासेस होता है उसका। पाँच के होता है टोटल हाँ नहीं 2-2.5 किलो। 2 के करीब। कैमरा तो बहुत अच्छा है, उसमें मिरर भी नहीं है। बैटरी लगा दी वो। हाँ वो बैटरी इसका लेंस अलग से वो होता है क्या चार्ज? नहीं शायद। उसमें अलग बैटरी इंडिपेंडेंट।
सिर्फ ये चार्ज होता है, सिर्फ वो नहीं होता। और सी टाइप के आजकल आ रहा है, वो अलग है। अच्छा, C type का भी आ रहा है। सर इसमें डायरेक्ट भी लगा सकते हैं, डायरेक्ट चार्जिंग किया पावर बैंक भी चल जाएगा, अलग से चार्ज कर सकते हो। आपके पास दोनों ऑप्शन दे रखे कैसा महसूस हो रहा है?